नमाज की फिक्र करो बैलेंस की तरह, अजान सुनकर उठो रिंगटोन की तरह, कुरान ध्यान से पढ़ो मैसेज की तरह। जिंदगी हमेशा नहीं रहेगी नेटवर्क की तरह। नंबर 2, 3 चीजें अल्लाह को बहुत पसंद हैं। सर्दी में वजू करना, गर्मी में रोजा रखना, जवानी में इबादत करना। नंबर 3, माँ मोहब्बत का समंदर है, बाप शफकत का समंदर है, माँ दुआओं का जखीरा है, बाप अताओं का जखीरा है, माँ घर का हीरा है, बाप घर का चिराग है, माँ जन्नत की जमानत है, बाप जन्नत का दरवाजा है। नंबर 4, जब माँ छोड़कर जाती है तो कोई दुआ देने वाला नहीं होता, और जब बाप छोड़कर जाता है तो कोई हौसला देने वाला नहीं होता। या अल्लाह हम सब के वालिदीन को सलामत रखना। नंबर 5, एक गलती हो जाए तो लोग बात नहीं करते, और हमसे इतने गुनाह होने के बाद भी